ओ नो नो नो, अरे अरे बेबी, तुम ऐसे क्यों बैठे हो? तुमको क्या हुआ? तुम क्यों डर रहे हो? उआ, उआ, उआ। अरे अरे बेबी, तुम रो क्यों रहे हो? तुमको क्या लग रहा है? ओ नो नो नो, अरे इतने सारे गंदे जानवर! ओ नो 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 नो, ये तो बेबी को खा जाएंगे। अरे अरे अरे, बेबी को तो बचाना पड़ेगा। अरे अरे चलो डोरेमोन, हमारी हेल्प करो, हमको ये गन दे दो। वाह, कितनी प्यारी गन है। चलो इन गंदे जानवरों को मारते हैं। या डिस्क्याओ, या डिस्क्याओ, ये डिस्क्याओ डिस्क्याओ। वाह, इन गंदे जानवरों को हमने पीट दिया। चलो चलो इन गंदे जानवरों को दूर फेंक देते हैं। वाह, ये देखो। अरे अरे वाह, हमारे बेबी को यहाँ बैठाते हैं। चलो तुम यहाँ बैठ जाओ। अरे तुम भी आओ, तुम भी यहाँ बैठ जाओ। वाह, ये देखो। उआ, उआ। अरे अब क्या हुआ? बेबी को तो भूख लगी है। ओ नो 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 नो, चलो चलो चलो। अरे इसमें तो दूध नहीं है। चलो गाय के पास रख देते हैं। चलो गाय, इसको दूध से भर दो। ओ नो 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 नो, बेबी को तो भूख लगी है। चलो बेबी के लिए कुछ खाने को लाते हैं। वाह, ये देखो कितना प्यारा ट्रक है हमारे पास। ओहो वाह, चलो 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 चलो, छोटे बेबी को ट्रक में बैठाते हैं। वाह, ये देखो हमारा छोटा बेबी ट्रक में बैठ गया। चलो चलो चलो, दुकान पे चलते हैं, बेबी के लिए कुछ खाने को लाते हैं। और नो नो, अरे अरे घोड़े, ये तुम क्या लेके जा रहे हो? वाह, अरे अरे देखो देखो, घोड़े के पास में क्या है? वाह, अरे घोड़े, तुम तो कुरकुरे लेके जा रहे हो। अरे तुम कुरकुरे कहाँ लेके जा रहे हो? वाह, तगड़ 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 तगड़। घोड़े के पास देखो, कुरकुरे लेके जा रहा है। वाह, अरे अरे चलो और देखते हैं। अरे छोटू बेबी, तुम ये कहाँ लेके जा रहे हो? वाह, ये देखो। अरे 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 अरे, छोटू बेबी के पास तो चिप्स है। ओ नो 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 नो, अरे जीप के अंदर चिप्स डाल के लेके जा रहा है छोटू बेबी। ओहो वाह, चलो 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 छोटू बेबी, तुम लेके जाओ। वाह, चलो हम भी चलते हैं। वाह, अरे गंदे जानवरों के ऊपर से लेके चलो। वाह, ये हु। अरे वाह, ये देखो कितना बड़ा पुल। अरे अरे अरे, इसके नीचे से तो ट्रेन जा रही है। वाह, चलो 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 चलो। वाह, अरे धीरे से उतारना इसको। ओ नो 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 नो। वाह, ये देखो कितनी सारी चीजें। वाह, चलो चलो चलो, एक एक करके देखते हैं कौन सी लेनी है हमको। वाह, ये देखो, यहाँ तो एक छोटू बेबी आया हुआ है। अरे दुकानदार, अरे दुकानदार, तुम कहाँ बैठे हो? अरे अरे चलो चलो चलो। अरे वाह, ये देखो साइकिल। ओहो, अरे साइकिल के अंदर तो कुछ कैंडी है। वाह, देखते हैं। वाह, अरे कितनी प्यारी चलती है ये साइकिल। ओहो हो, वाह, ये देखो। अरे वाह, कितनी मस्त। इसके अंदर तो कैंडी है। जो इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा उसको ये साइकिल मिलेगी। चलो ये साइकिल हमारे छोटू बेबी को दे देते हैं। वाह, ये देखो, छोटू बेबी तो साइकिल के ऊपर चढ़ने वाला है। चलो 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 और देखते हैं क्या है इसमें। अरे ये क्या है? वाह, इसके अंदर तो कुछ है। चलो इसको खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या है। अरे अरे अरे, ये देखो। वाह, अरे इसमें कितनी बढ़िया बढ़िया है कैंडी। वाह, ये देखो। ओहो हो, वाह, चलो चलो ये भी हमारे बेबी को दे देते हैं। ये लो बेबी, ये तुम खाओ। वाह, अरे ये क्या है? अरे इसके अंदर भी कुछ कैंडी है। अरे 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 अरे, ये देखो। अरे ये तो हिल रही है। ओहो हो, वाह, अरे चलो इसको तो ट्रक में डालते हैं। वाह वाह वाह, अरे ये देखो। अरे इस गोले में क्या है? वाह, अरे कितना बढ़िया गोला है। अरे अरे चलो गोले को मारो। ये वाह, कितना मस्त है। चलो इसको भी ट्रक में डालते हैं। अरे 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 अरे, और देखते हैं। ये वाह, आइसक्रीम। वाह, आइसक्रीम, कितनी बढ़िया आइसक्रीम है। चलो इसको भी ले लेते हैं। अरे चॉकलेट, अरे ये तो हमारी फेवरेट वाली चॉकलेट है। वाह, ये चॉकलेट तो उस बेबी को मिलेगी जो वीडियो को लाइक करेगा। वाह, सबसे मस्त की चॉकलेट। चलो इसको भी ट्रक में डाल लेते हैं। अरे चॉकलेट, रेड कलर वाली चॉकलेट। अरे ये तो सबकी फेवरेट होती है। चलो चलो, किस किस को खानी है ये? चलो इसको भी ट्रक में डाल दो। वाह, अरे ये देखो, इसके अंदर क्या है? अरे इसमें देखो कितने सारे खिलौने निकलेंगे। वाह, कितना बढ़िया है ये। ओ नो नो नो, देखो देखो, इसके अंदर तो वॉच है। वाह, कितनी सारी घड़ियां। अरे देखते हैं इसको हिला के इसमें क्या क्या है।
अरे इसमें तो बहुत सारे खिलौने हैं, ये तो हमारे बेबी को बहुत पसंद आएगा। चलो इसको भी यहाँ रख लेते हैं ट्रक के ऊपर। वाव, चलो चलो चलो, और क्या क्या है? अरे छोटू बेबी, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैं तो यहाँ कैंडी खाने आया था। ओह, तुम कैंडी खा रहे हो छोटू बदमाश बेबी? अंकल मेरे को तो कैंडी दिला दो, अंकल प्लीज कैंडी दिला दो। अरे छोटू बेबी, तुमको कैंडी दिलाएंगे, चलो ये कैंडी तुम्हारी है, तुम रख लो। वाव, थैंक यू अंकल, थैंक यू। वाव, देखो कितना खुश है छोटू बेबी। वाव, अरे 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 अरे, और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या है। अरे बिस्किट, वाव, ये वाले क्रीम वाले बिस्किट, कुरकुरे, ये अरे ये कैंडी देखो कितनी बढ़िया कैंडी है ये। वाव, ये देखो, अरे रेड और व्हाइट वाली कैंडी। चलो चलो इसको भी ट्रक में डाल देते हैं। अरे अरे वाव, ओहो, ये देखो देखो कितनी सारी कैंडीज। वाव, अरे हमारा ट्रक तो भर गया। चलो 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 ट्रक को लेके चलते हैं, हमारे बेबी को भूख लगी है। अरे वाह, चलो चलो ट्रक राजा, भगाओ बेबी को। गिरा मत देना। वाह, ये देखो हम कितनी सारी कैंडीज लेके आए हैं हमारे बेबीज के लिए। वाह, थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू। ये है, वाह। चलो बच्चों, अपनी अपनी कैंडीज उठा लो और वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर दो। इतनी सारी कैंडीज तुमको मिलेगी, देखो देखो कितनी सारी है। वाह।